गाइस, अगर आप कोई न्यू ब्लूटूथ स्पीकर अगर लेने की सोच रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत ही मस्त है। पहले नंबर पर आती है बोट की तरफ से ये ब्लूटूथ, जिसकी साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है और यह गले में परफेक्ट भी आ जाती है, जल्दी निकलती भी नहीं है। और दूसरे नंबर पर बोट की ही एक ब्लूटूथ है जिसकी प्राइस मात्र 500 रुपये है और इसकी साउंड क्वालिटी भी एक नंबर है। गाइस, अगर ये आपको चाहिए तो हमको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसी वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।